बोलेरो BS6 और ये गाड़ी एक्चुअल पे चालू नहीं हो रही थी। हमने आए और स्कैनिंग किए तो इसमें डीजल का प्रॉब्लम आ रहा था। तो हमने फिर देखा, आप देख सकते हैं ना, खाली ही बॉटल है और किसी प्रकार इसमें पानी भी नहीं है, एकदम खाली। और इसका निकालते हैं डीजल। और चल भाई, चाबी ऑन कर, चाबी ऑन कर। देखिए भैया, ओ कंडीशन, फिर बंद करके फिर ऑन करो। देख सकते हैं सीधे, फिर ऑन करो। देख सकते हैं आप लोग कंडीशन, डीजल और पानी मिक्स एकदम। एक बाटल में हो तो चल जाए, दो दो बाटल भरे हैं भाई इस पे फुल। और कहाँ से गाड़ी चालू होगी? और ये कहाँ से चालू होगी गाड़ी? अब मोटर मालिक क्या करेगा? ये हाल है। अब खुलवाएंगे इसका डीजल टैंक और फिर इसमें देखते हैं प्रॉब्लम है क्या। भैया हमने जब निकाला डीजल तो एकदम देख सकते हैं दो दो, और